अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मखदूम अकील बर्ड्स यूट्यूब चैनल में सब व्यूवर्स को वेलकम हो गया। मेरी यूट्यूब फैमिली को वेलकम हो गया। आई होप सब खैरियत से होंगे। तो दूसरा तीसरा दिन है, बहुत ज़्यादा शदीद गर्मी पड़ गई है, तो जिसकी वजह से ना बर्ड्स का ज़रा अच्छे से ख्याल रखें, क्योंकि इनके गर्मी से बचाएं। नीचे कोई रेत वगैरह डालें और पानी शानी डेली लगाया करें खुड्डों में। तो मैंने भी आज शिफ्टिंग की है। ये इस साइड में थोड़ी सी धूप थी, कवर नहीं था, तो वहाँ वाले परिंदे मैंने इधर शिफ्ट किए हैं। और चिक्स को आज निकाला है जी, इनकी जगह चेंज की है, बाहर निकाला है। इनको आपको चेक करवाते हैं। ये देखें जी, इनको ऊपर से नीचे शिफ्ट किया है। ये देखें अंदर मैंने रेत वगैरह डाली है, ये पानी लगाया था। ये बड़े मज़े से खेल रहे हैं जी, आज बड़े खुश हुए खड़े हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं जी। और ये देखें बहुत ज़्यादा खुश हैं और खेल रहे हैं जी, मज़े से खा भी रहे हैं और पी भी रहे हैं और खेल भी रहे हैं और लड़ भी रहे हैं। ये देखें जी, बड़ा इनके लिए वैसे समझें वीआईपी माहौल बना दिए, जैसे एसी लगा हुआ हो। ये देखें ना, अंदर ये खेलते रहे हैं जी। अभी इनको मैंने ये प्याज वगैरह डाला था, ये भी खा रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं जी। ये चेक करें, ये व्यूअर्स इसमें 3 हीरे हैं वाइट, और 3 इसमें थाई हैं। 4 थाई थे, एक मर गया था लास्ट टाइम जब आपको दिखाया था। तो इस तरह का एक ब्लैक थाई और भी था, वो ज़ाया हो गया है, बीमार हुआ खड़ा था। तो अचानक ही ये 3 हीरे हैं जी वाइट। ये चेक करें, ये थोड़ी सी मुर्गी खतरनाक मुर्गी है, बच्चों के करीब नहीं आने देती। मुझे भी बड़ा मुश्किल से मैं इनको हाथ लगाता हूँ। ये बड़ी खतरनाक मुर्गी है, कभी भी अटैक कर सकती है। ये देखें जी, बड़ा वीआईपी माहौल दिया है इनको, आज शिफ्ट किया है ऊपर से नीचे। ऊपर वाले खुड्डों में थोड़ी सी गर्मी ज़्यादा होती है। तो ये माशाल्लाह बड़े हैप्पी मूड में आज सारे, और बड़े खुश हैं। उसके बाद ये नई मादी जो आई थी, ये और ब्लड लाइन की मादी है जी। इसमें रामपुरी और पाकिस्तानी जो है ना, अपने पंजाब का कोई सांपों वालों हैं, लाहौर में कोई सांपों वाले, उनकी ब्लड लाइन से है जी ये सांपों वाले। बड़ी क्वालिटी, हाई क्वालिटी की मादी है, चेक करें। चोरस नली, आइज़ इसकी बहुत कमाल है, फुल बंद आइज़, मोटा नोका छोटा नोका, नली चोरस, खजूरे कलर में है, बड़ी बिग साइज़ मादी है। इस टाइम कुड़क से उठी हुई है, फिर भी 3 kg के करीब, ऑलमोस्ट 3 kg है। चेक करें माशाल्लाह, मादी चेक करें व्यूअर्स। अगर आपको शौक पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और कमेंट्स में अपना फीडबैक लाजमी दिया करें। और कोई भी चीज़ अगर पूछना चाहें, जितना भी मेरे पास एक्सपीरियंस है तो मैं ज़रूर शेयर करता हूँ अपने व्यूवर्स के लिए, शौकीन हज़रात के लिए, अपने यूट्यूब फैमिली के लिए। इसके भी मैंने ये देखें रेत वगैरह डाली है, ये खेलती रही है आज तक। तो ये भी मज़े में है। इसके ऊपर देखें ना, शेड मैंने यहाँ तक कवर कर दिया था। इसके बाद ये ब्लैक फैमिली खड़ी है जी, ये भी मज़े से है। ये देखें, इन्होंने ये भी फुल आज खेले हैं जी, बहुत ज़्यादा। रेत डाली थी तो मैंने पानी शानी लगाया था, तो ये भी खूब खेलते रहे हैं आज। ये चेक करें, ये भी फुल खेलते रहे हैं। काले नवाब और कमालिया ब्लड लाइन से हैं जी ये इसके काम देखें जी, ये राइडिंग कर रहा है
अपनी माँ के ऊपर राइडिंग कर रहा है जी, ऊपर चढ़ जाता है। ये बहुत शैतान है ये। मादी माशाल्लाह मेरी फेवरेट मादी है ये। मेरी फेवरेट मादियों में से एक मादी है, फेवरेट। और बंद कर दी थी। ये देखें, फिर इसका काम देखें, फिर चढ़ जाएगा ऊपर। बहुत नटी है। इसके बाद जी ये लास्ट टाइम भी आपको पेयर दिखाया था, बड़ा मुर्गा है, ब्रीडर जो रखा हुआ है, किंग साइज। ये मादी है, इसके साथ अंडे दे रही है मादी तकरीबन। ये है ना 3 से 4 अंडे दे चुकी है इसी मेल के साथ। तो ये माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त बच्चे आएंगे। ये देखें, इधर भी मैंने रेत डाली थी, पानी लगाया था, तो ये बड़े वीआईपी मॉल बना हुआ है अंदर, बड़े मज़े से। देखे ना, इन्होंने मुंह नहीं खोला हुआ। परिंदे का मुंह खुला नहीं होना चाहिए, गर्मी फील नहीं करना चाहिए। देखें अभी इन्होंने कोई मुंह शू नहीं खोले हुए, बड़े ज़बरदस्त खड़े हैं मज़े से। ये व्यूअर्स, ये वाला शेड मेरा थोड़ा सा कम था, तो इसलिए ये यहाँ वाली जो मादी थी ना, मैंने वो इधर शिफ्ट कर दी थी इसके नीचे। तो यहाँ एक और मादी बैठी है, ये जी कुड़क हो गई है मादी, ये कुड़क हो गई है जी। तो इसका भी माहौल चेक कर लेंगे। देखें रेत डाली है, पानी शानी लगा दी है, बड़ा वीआईपी है, पानी इसके लिए रखा है यहाँ पे। तो ये जो है कुड़क हुई पड़ी है, तो इंशाल्लाह अगर आज इसने एग ना दिया तो इसको कल हम अंडों पे बिठा देंगे। और ये जो अभी बड़ा ब्लैक आपको दिखाया था ना, उसके साथ उसकी मतलब उसी के अंडे दे रही है, और बहुत ज़बरदस्त और बिग साइज़ किंग साइज़ मादी है माशाल्लाह। इसको कल हमने बिठाना है, इंशाल्लाह कल इसको बिठा देंगे। फीवर से गर्मी के हवाले से एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा साथ, मैंने पहले भी आपको बताया था, सुबह में रेत शेत लगा के पानी डाला करें। और इसके अलावा एक चीज़ और ऐड करना चाह रहा हूँ मैं, उनको ये तरबूज डेली खिलाया करें, चाहे छोटे परिंदे हैं या बड़े हैं, जो भी हैं, तरबूज वगैरह लाजमी उनको काट के छोटे चूज़ों को, बड़ों को, सबको खिलाया करें। ये देखें, और ये बड़े मज़े से खाते हैं एक तो, और गर्मी से भी बचाते हैं इनको। ये लाजमी इस मौसम में दिया करें, स्पेशली पंजाब में ना काफ़ी गर्मी हो गई है। ये बड़े मज़े से खाते हैं चूज़े, ये देखें बड़ा क्रेज़ी हो के खाते हैं। ये लाजमी डाला करें, चाहे आपके छोटे चिक्स हैं या बड़े मुर्गे हैं या जो भी है आपके पास, सबको डाला करें छोटे पीसेस करके। ये चेक करें माशाल्लाह, ये बड़े मज़े से और क्रेज़ी हो के खा रहे हैं। ये देखिए, इसी तरह सबको डालने लगा हूँ मैंने। ये चीज़ लाजमी ऐड किया करें। ये बड़े पिल्लों को भी डालने लगा हूँ। ये मैंने सोचा एक व्यूअर से शेयर करें, गर्मी के हवाले से ये चीज़ें बड़ी इफेक्टिव है। ये देखिए, बड़े बर्ड्स को भी डाल दिए। ये मज़े से खा रहे हैं ये। ऊपर छोटे चूज़ों को भी डाल देते हैं। मैंने कहा ये एक और चीज़ केयर में, बर्ड्स की केयर में एक और चीज़ ऐड कर लें। ये जो चिक्स है इनको ये चीज़ लाजमी भी है ना,
में डालनी है। ये देखें जी, इनको भी डाल देते हैं। ये देखें भाई कितने शौक से खा रहे हैं और क्रेजी होके खा रहे हैं। ये देखें छोटे बड़े परिंदों के लिए बड़ा फ़ायदेमंद है ये देखें कैसे खा रहे हैं। ये देखें जी, ये शाम तक इन्होंने फिनिश कर लेंगे ये शाम तक। और ये गर्मी से इनको ये बड़ा इफेक्टिव है। ये डेली डाला करें, छोटे चिक्स हैं चाहे बड़े जानवर हैं। तो मैंने सोचा ये एक और चीज़ केयर्स के हवाले के साथ ये भी ऐड कर दें व्यूअर्स के लिए। और ये बड़ा सस्ता है, आपके पास तरबूज अब आम हो गया है, ज़रूरी नहीं है आप ये उनके पास पड़े होते हैं साइड पे, उनमें थोड़ा सा जो कच्चा या ज़्यादा पक जाते हैं तो वही वाला ले लें आप, ज़रूरी नहीं है न्यू लेके डालें इनको। तो वो इजीली और सस्ता मिल जाता है, बल्कि फ्री में दे देते हैं कुछ बंदे तो ये मैंने सोचा एक बर्ड के केयर के हवाले से एक और वीडियो ऐड कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो मैंने एक थोड़ी सी वीडियो बनाई थी अपना सेटअप थोड़ा सा शो कराने के लिए। मैंने घर में एक छोटा सा सेटअप बनाया हुआ है, तो मैंने सोचा उनकी थोड़ा सा शिफ्टिंग की है और नीचे रेत वगैरह डाली है, थोड़ा सा माहौल चेंज किया है, ठंडा माहौल किया है। तो मैंने सोचा ये व्यूअर्स से अपनी यूट्यूब फैमिली से शेयर कर लें। कोशिश करें व्यूअर्स बर्ड्स को गर्मी से बचाएं, क्योंकि दूसरा तीसरा दिन है पंजाब में, पाकिस्तान में, स्पेशली पंजाब में बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है, जिसकी वजह से परिंदे एक्सपायर हो रहे हैं। काफ़ी दोस्त वगैरह के मैसेजेस कॉल्स आ रही हैं कि परिंदे को अटैक हो रहा है या कुछ हो रहा है। तो कोशिश करें रेत डालें नीचे, ये चोलिस्तान वाली रेत जो रेगिस्तानी रेत है वो डाल के उसके ऊपर डेली पानी लगाया करें। पानी परिंदे के आगे पड़ा रहे और हर दूसरे से तीसरे दिन पेनाडोल पानी में मिक्स करके या एरिनेक्स या फ्लेजल थोड़ा सा पेनाडोल कोई भी सिरप आपके पास अच्छा है, बुखार नज़ले या एंटीबायोटिक, तो वो उनको डालते रहें। पानी की कमी नहीं होने दें और नीचे भी पानी मारते रहें। नहला भी दिया करें, लेकिन नहलाना आपने है कम से कम भी, या सुबह के टाइम 8-1 बजे नहला दें या 5 साढ़े 5 बजे। इस टाइम गर्मी में नहीं नहलाना, जब स्पेशली 12-1 का टाइम हो। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि हर आने वाली मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक फौरी पहुंच सके। तो दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में इस दफ़ा किसी का आपको बड़े अच्छे पुराने बड़े शौकीन का इंटरव्यू करेंगे और आपको उनका शौक़ भी करवाएंगे उनके बर्ड्स का। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।